हेलो दोस्तों, कैसे हो? कमेंट करके ज़रूर बताएं। हिचकी के लिए बेस्ट मेडिसिन फॉर हिकअप्स। हिचकी के लिए बेस्ट मेडिसिन है बेक्लोफेन। इसका यूज हिचकी में किया जाता है। हाँ तो दोस्तों, इस टॉपिक पर और भी डिटेल से नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, जिसके लिए जुड़े रहना होगा इस चैनल पर। यस फ्रेंड्स, वी विल टॉक अबाउट दिस टॉपिक in more detail in the next video, for which you will have to stay connected on this channel। तो दोस्तों, वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन घंटी के बटन को दबाएं, जिससे कि आने वाला वीडियो सबसे पहले पहुंचे आपके पास। सो क्विकली क्लिक द सब्सक्राइब button down below the video and also click the below icon button so that upcoming video reaches you first. Thank you.